السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار، الله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه، ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. اس آیت کریمہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، جیسا کہ کل بات گزری، اس بات کی وضاحت فرمائی ہے کہ ایک مومن اپنے ایمان کی بنیاد پر اونچا ہے، بلند ہے، اس کے لیے کسی بھی صورت میں غیر مسلم سے، کافر سے، مشرک سے نکاح کرنا جائز نہیں ہے. یہ دونوں کے لیے ہے، مرد ہوں، عورتیں ہوں، دونوں کے لیے، مسلمان مرد غیر مسلم یعنی کافر مشرک عورت سے، اسی طرح سے مومن عورت مسلم خاتون کسی کافر اور مشرک اہل کتاب یہودی عیسائی سے نکاح نہیں کر سکتی. صرف استثنا جو ہے وہ اہل کتاب کی عورتوں کا ہے کہ مسلم مرد، مسلمان مرد حضرات وہ اہل کتاب کی عورتوں سے نکاح کر سکتے ہیں، اس شرط کے ساتھ کہ وہ مشرک اور کافر نہ ہو، مشرکہ اور کافرہ نہ ہو. اس سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بات بیان فرمائی وہ یہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے، اولئک یدعون الی النار، یہ لوگ جہنم کی طرف بلاتے ہیں. یہ لوگ یعنی مشرک مرد، کافر مرد اور ایسے ہی کافرہ مشرکہ عورتیں، یہ جہنم کی طرف دعوت دیتے ہیں، جہنم کی طرف بلاتے ہیں. واللہ یدعو الی الجنہ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کی دعوت دیتا ہے، اللہ جنت کی طرف بلاتا ہے. یہ مشرک مرد اور مشرکہ کافرہ عورتیں یہ جہنم کی طرف بلاتی ہیں. وہ یبین آیاتہ للناس، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی آیتوں کو لوگوں کے لیے کھول کھول کر کے بیان فرماتا ہے، لعلہم یتذکرون، تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں، تاکہ لوگ نصیحت لیں، عبرت لیں اور سمجھیں. اب آپ غور کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو پابندی لگائی کہ ایک مسلمان عورت کسی مشرک، کافر، یہودی، عیسائی یا کسی بھی غیر مسلم سے نکاح نہیں کر سکتا، اور مسلمان بھی مرد بھی کسی مشرکہ کافرہ عورت سے نکاح نہیں کر سکتا، کسی غیر مسلم سے بھی نکاح نہیں کر سکتا سوائے اہل کتاب کے. یہ پابندی اس لیے لگائی ہے، اللہ فرماتا ہے، کیونکہ یہ لوگ جہنم کی طرف بلاتے ہیں. بہت ہی صریح اعلان ہے، صریح اشارہ ہے کہ اس کی وجہ سے ایمان جائے گا. جہنم کی طرف بلاتے ہیں یعنی ایسے کام کی طرف بلاتے ہیں جس کا انجام جو ہے وہ جہنم ہے. حقیقت ہے کہ مسلم عورتوں نے اگر غیر مسلموں سے نکاح کیا ہے، کافروں سے، یہودیوں سے، عیسائیوں سے، مشرکوں سے یا کسی اور بھی غیر مسلم سے، تو ان مردوں نے ان مسلم خواتین کو، مسلم لڑکیوں کو مرتد کر دیا ہے، مرتد بنا دیا ہے، اور وہ اسلام سے خارج ہو گئیں، مرتد ہو گئیں، اور انہوں نے عیسائیت، یہودیت، ہندو مت، اسی طرح سے غیر مسلم مرد جس کے ساتھ وہ گئی ہے، اس کا دین، اس کا ایمان، اس کا عقیدہ انہوں نے قبول کر لیا ہے. آئے دن بڑی تفصیل تصویریں، کاغذات اور میرج کے جو ڈیڈ بنتے ہیں وہ سب کچھ ہم لوگوں نے سوشل میڈیا پر دیکھا ہے کہ باقاعدہ تصویریں آتی ہیں، ایک مسلم خاتون نے غیر مسلم کے ساتھ نکاح کر لیا کوڈ کے ذریعے سے، اور جیسے اس غیر مسلم ہندو نے ٹیکہ لگا رکھا ہے ویسے اس مسلم خاتون نے بھی ٹیکہ لگایا، ساتھ ساتھ میں اس کے پورے طور پر جہاں وہ جاتا ہے وہاں وہ جاتی ہے، جو وہ کرتا ہے وہاں وہ کرتی ہے، پورے طور پر اسلام کو چھوڑ کر کے محض شہوت کی بنیاد پر، جنس کی بنیاد پر، حوث کی بنیاد پر لوگوں نے مسلم خواتین نے اپنا دین چھوڑ دیا، اور غیر مسلموں کے ساتھ جا کر کے انہوں نے اپنے آپ کو کافر مشرک بنا لیا، اور نتیجہ یہ ہوا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ مشرک مرد اور عورتیں جن کے ساتھ مسلمان مرد یا مسلمان عورت جاتی ہے یا جاتے ہیں، یہ ان کو جہنم کی دعوت دیتے ہیں. یہ حقیقت ہے میرے بھائیوں، کوئی اس کو یہ نہ کہے کہ تو نکاح ہے،
और कोई खातून, कोई लड़की, कोई औरत यह ना कहे कि मैं गैर मुस्लिम से निकाह करूंगी तो मैं उसे इस्लाम की दावत दूंगी, उसे मुसलमान बना दूंगी, वो यहूदियत से तौबा कर लेगा, ईसाइयत से तौबा कर लेगा, या इसी तरह से वो हिंदुइज्म छोड़ करके मुसलमान हो जाएगा। ऐसा वाकया कहीं लाखों में करोड़ों में इक्का दुक्का पेश आ सकता है, वरना पूरा पूरा का पूरा जो मामला है, हकीकत जो है वो ये है कि ये सब के सब मुर्तद हो जाती हैं, सारी की सारी औरतें मुर्तद हो जाती हैं, काफिरा हो जाती हैं, मुशरिका हो जाती हैं, यहूदन हो जाती हैं, क्रिश्चन हो जाती हैं, इस तरीके से ये मुर्तद होकर के दीन से इस्लाम से खारिज हो जाती है, और नतीजा ये होता है कि इसी के साथ उनकी जिंदगी गुजरती है और फिर उसी पर उनकी मौत होती है, और अंजाम वो होता है जो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि वो जहन्नम में दाखिल हो जाते हैं। तो वल्लाहु यदउ अल्लाह फरमाता है उलाइका यदउना इलन नार, ये लोग यानी मुशरिक और काफिर मर्द और औरतें जहन्नम की तरफ बुलाते हैं। एक बहुत ही वाज़ह ऐलान है कि गैर मुस्लिम मर्द के साथ किसी मुसलमान खातून का जाना दरअसल अपने लिए जहन्नम का रास्ता खोलना है, जहन्नम की तरफ जाना है, मुर्तद होना है, इस्लाम छोड़ना है। और अल्लाह तबारक व तआला के कलाम में पूरी वजाहत मौजूद है कि मुर्तद होने वालों का अंजाम क्या है। ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة। اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا تم میں سے جو اپنا دین اسلام چھوڑ دے اور اسے مرتد ہو جائے تو اس کے دنیا اور آخرت میں سارے اعمال عطارت ہو جائیں گے, ساری نیکیاں 30 سال 40 سال 50 سال 20 سال جو بھی اس نے کام کیے ہیں نیکی کے, ایمان کے, خیر کے, وہ ساری کی ساری نیکیاں مرتد ہونے کی وجہ سے دنیا میں بھی ضائع ہو جائیں گی, آخرت میں بھی ضائع ہو جائیں گی, اور ایسے لوگوں کا ابدی دائمی ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے۔ اسلامی نظام ہو تو ایسے لوگوں کو جو سزا اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتلائی ہے وہ یہ ہے کہ من بدل دینہ فقتلوہ, جو اپنا دین بدل دے, جو اسلام چھوڑ دے, کافر مشرک یہودی عیسائی ہو جائے, فقتلوہ اسے قتل کر دو۔ اب یہاں یہ بات یاد رکھنی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مسلم مردوں کو اجازت دی ہے دوسری آیت میں سورہ مائدہ میں, جیسا کہ اس کا تذکرہ کل کیا گیا کہ وہ اہل کتاب کی عورتوں سے نکاح کر سکتے ہیں۔ یہ بھی یاد رہنا چاہیے کہ اگر اہل کتاب کی وہ عورتیں جن سے ایک مسلمان نکاح کر رہا ہے اگر اس سے اس کے عقیدے پر, اس کے دین پر اگر کوئی اثر نہیں پڑے گا تب تو ٹھیک ہے, لیکن اگر وہ مثال کے طور پر سازشی قسم کی عورتیں ہیں, یہودنے ہوں یا ایسے کرسچن ہوں, اور اسے مسلمان مرد بھی اگر نکاح کر لیتا ہے, شادی کر لیتا ہے, اور ان کے پاس اختیارات ہیں, ان کے پاس پاور ہے, طاقت ہے, یا ان کے پاس سازشیں ہیں, اور وہ ایک بہانے سے ہیلے سے مسلمان کو اپنے دامن فریب میں پھانس رہی ہیں, ہو سکتا ہے کہ وہ کل اسے یہودی بنا دیں, اسے عیسائی بنا دیں اور اسے اسلام سے بگشتہ کر دیں, تو ایسی صورت میں اس مرد کے لیے بھی اہل کتاب کی عورتوں سے نکاح کرنا جائز نہیں ہوا۔ اس لیے کہ یہ امتیاز اسلام کا, توحید کا, اور نبی احمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کا, اسے لے کر اس کے ساتھ میں زندگی گزارنا ہے۔ میرے بھائیوں, اہل کتاب یہود و نصارہ کی جو بات کہی گئی ہے وہ اس حساب سے کہی گئی ہے کہ ایک خاتون جو ہوتی ہے وہ مسلمان کے مرد کے, مسلمان مرد کے تابع ہوتی ہے۔ مرد جو ہے وہ حاکم ہے, وہ قوام ہے, وہ باختیار ہے, اس کو اگر کسی غیر مسلم سے یعنی اہل کتاب یہود و نصارہ کی عورتوں سے نکاح کرے گا تو چونکہ اہل کتاب آسمان کی کتاب, اللہ کی کتاب تورات اور انجیل کے ماننے والے ہیں, موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہیں, مشرک نہیں ہیں, کفار نہیں ہیں, بت پرست نہیں ہیں, اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کا ہی عقیدہ ان کے یہاں موجود ہے, اہل کتاب یہود و نصارہ کے یہاں بس صرف اور صرف شریعت کے احکام مختلف ہیں, حلال حرام, جائز ناجائز وغیرہ کے احکام مختلف ہیں, تو بہت قوی امکان ہے کہ یہ مسلمان اس کے ساتھ میں جب وہ غیر یہودن یا وہ کرسچن عورت رہے گی اور اس کی کوشش جاری رہے گی تو ہو سکتا ہے کہ دھیرے دھیرے وہ کیا ہو جائے, دھیرے دھیرے وہ مسلمان ہو جائے, اسلام کے قریب آ جائے, اور اگر نہ بھی آئے تو توحید کے عقیدے پر وہ قائم ہے, توحید پر, لا الہ الا اللہ پر قائم ہے وہ, گرچہ وہ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان رکھتی ہے, محمد رسول اللہ پر ایمان نہیں رکھتی, لیکن وہ توحید پر قائم ہے۔ لیکن اگر یہ مسئلہ ہو جائے کہ عورت جس سے نکاح کیا ہے یہودن کرسچن, وہ زیادہ حاوی ہو سکتی ہے, اور وہی اس مرد کو جس کے ساتھ نے نکاح کیا ہے ہو سکتا ہے کہ اسے برگشتہ کر کے اسے یہودی بنا دے, اسے عیسائی بنا دے, تو ایسی صورت میں اگر ایمان کا خطرہ ہو تو ایسی یہودنوں سے بھی, ایسی کرسچنوں سے بھی نکاح کرنا مسلمان مرد کے لیے جائز نہیں ہوگا۔ یہ بہت بنیادی چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ نے صاف صاف فرمایا کہ یہ مشرکین اور یہ مشرک عورتیں
जहन्नम की दावत देती, यानी निकाह करना अपने आप को जहन्नम की तरफ ले जाना है, क्योंकि ये मुर्तद बना देगी, इस्लाम से बर्खास्ता कर दी और फिर इस्लाम से निकल करके इंसान कुफर में दाखिल हो जाएगा और फिर उसी हालत में उसकी मौत होगी तो वो जहन्नम में चला जाएगा। तो ये चीज बहुत अहम है। आज जो कुछ हालात चल रहे हैं उसमें इस चीज पर गौर करना जरूरी है कि ये गैर मुस्लिम मर्दों से और लड़कों से मुस्लिम लड़कियों का औरतों का निकाह करना दरअसल जहन्नम की तरफ हाथ बढ़ाना है, कदम बढ़ाना है, जहन्नम की तरफ पेशरफ्त करना है। ये चीज इंसान के लिए बहुत ज्यादा खतरनाक है। इसमें रवादारी की कोई बात नहीं कर सकते हैं, इसमें नरमी का कोई मामला नहीं है, इसके अंदर किसी भी किस्म की मुदाहनत और समझौते की कोई राह नहीं है मेरे भाइयों। इस बात को खास तौर पर हमें समाज में, सोसाइटी में, पड़ोस में बताने और इसको आम करने की जरूरत है। अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें जन्नत की तरफ बुलाता है। जाहिर है कि ईमान जन्नत का रास्ता है, तौहीद जन्नत का रास्ता है। ईमान और तौहीद के बगैर जन्नत इंसान को मिल ही नहीं सकती। इंसान लाख कमियां कोताहियां रखता हो लेकिन अगर उसके पास तौहीद खालिस और शिर्क नहीं है तो अल्लाह की जात से आखिरी मरहले तक इस बात का ईमान होना चाहिए, इस बात का यकीन होना चाहिए और उम्मीद होनी चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला से जन्नत पे दाखिल फरमाएगा। तो ईमान जन्नत का रास्ता है। तो अल्लाह तुम्हें ईमान की दावत इसीलिए देता है, इसीलिए कहता है कि गैर मुस्लिम मर्दों के साथ निकाह नहीं कर सकते, काफिरों के साथ निकाह नहीं कर सकते। ऐसे ही औरतें, खास औरतें हो या मर्द हो, ये अल्लाह इसलिए कह रहा है क्योंकि अल्लाह जन्नत की तरफ बुला रहा है। तो जो पाबंदी लगी है वो उसके राज ये है कि तुम मुर्तद होकर के जहन्नम में न चले जाओ और इसलिए पाबंदी है ताकि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें जन्नत में दाखिल कर दे। तो ये रास्ता बड़ा खतरनाक है, जन्नत या जहन्नम का रास्ता है, ये आसान नहीं है। इस मामले में बहुत ज्यादा एहतमाम की जरूरत है। अल्लाह ताला आयतों को वाज़ह करके बयान फरमाता ताकि कुछ तो नसीहत हासिल करें। मेरे भाइयों, आयत करीमा के अंदर एक नुक्ता बहुत ही अहम है, वो ये है कि अल्लाह ताला ने फरमाया है पहली आयत में ला तनकिहू, आयत के शुरू में ला तनकिहू और उसके बाद आगे फरमाया ला तुनकिहू। जहां खुद मर्दों को हुक्म दिया है, जहां मर्दों को मना किया है कि तुम जो है काफिरा और मुशरिका औरतों से निकाह मत करो, मर्दों को जहां मना किया है, मर्दों को मुखातब किया है, वहां पर निकाह करने की ताबीर इस्तेमाल की है। तुम निकाह मत करो, निकाह न करो, मर्दों के लिए कहा कि तुम निकाह न करो। और जहां औरतों का जिक्र फरमाया है वहां निकाह करने की बात नहीं कही है, निकाह करवाने की बात कही है, ब्याहने की बात कही है। मेरे भाइयों, शादी कराने की बात कही है कि शादी न करो दूसरों की, अपनी बहनों की, बेटियों की, मुस्लिम खवातीन की। ये तो फर्क है दोनों के अंदर कि यहां पर मर्द को बराह रास्त कहा गया मुखातब करके कि तुम निकाह मत करो, तुम किसी से काफिरा से मुशरिका से निकाह मत करो। और औरतों के बारे में क्या कहा, तुम निकाह न कराओ, औरतों का निकाह किसी गैर मुस्लिम से काफिर से न कराओ। दोनों में ये जो माया फर्क। अब आप देखिए कि मर्द को कहा जा रहा है कि तुम निकाह मत करो, तो निकाह को मर्द को बाख्तियार साबित किया जा रहा है कि मर्द बाख्तियार है, वो निकाह खुद करेगा, इसलिए मना किया जा रहा है कि तुम मत करो। लेकिन औरतें बाख्तियार नहीं है, औरतें बाख्तियार नहीं है, औरतें मातहत, बाप के मातहत है, वली के मातहत है। अगर कहीं किसी खातून का, किसी लड़की का निकाह हो गया हो और वो 20 साल 25 साल के बाद तलाक हो गई हो, खुला हो गई हो, या मिसाल के तौर पर वो औरत बेवा हो गई हो, उसका बच्चा जवान और बालिग हो चुका हो, तो अब ऐसी सूरत में अगर उसका बाप भी नहीं है, उसका भाई भी नहीं है और कोई निकाह का पैगाम उसे दे रहा है और निकाह की रगबत रखती है, तो भी वो बेटे को वली बना करके, उसका बेटा जवान बेटा वली होगा और वो वलायत करके अपनी माँ का निकाह कराएगा। अगर बेटा भी नहीं है, कोई भी नहीं है जो वलायत और सरपरस्ती कर सके, तो वो और बगैर सरपरस्ती के निकाह नहीं कर सकती। हाकिम वक्त, मुसलमानों का हाकिम, मुसलमानों का वली अम्र जो होगा, वो वलायत करके, सरपरस्ती में रख करके, अपनी सरपरस्ती के तहत उस औरत का निकाह कराएगा। आज अगर मिसाल के तौर पर हिंदुस्तान जैसे मुल्क में इस तरह की हालत पेश आ जाए और किसी औरत के पीछे कोई वली सरपरस्त न हो तो वो निकाह नहीं कर सकती। जरूरी है कि कोई ना कोई उसकी वलायत करे। वो वलायत कोई फर्द नहीं कर सकता, कोई अजनबी फर्द नहीं कर सकता, क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने वलायत के बारे में क्या फरमाया, जिसका कोई वली नहीं है, बाप नहीं है, दादा नहीं है, चाचा नहीं है, बेटा नहीं है, भाई नहीं है, तो ऐसी सूरत में वली कौन होगा? ऐसी सूरत में वली मुसलमानों का सुल्तान और हाकिम होगा। अब अगर हिंदुस्तान के अंदर कोई मुसलमान सुल्तान और हाकिम नहीं है तो किसी फर्द को वली नहीं बनाया जा सकता। ये नहीं कह सकते कि वो मेरे पड़ोस में एक बड़े अच्छे आदमी रहते हैं,
और वो मैं उनकी वलायत पे निकाह कर लेती हूँ, और मेरे एक फला दोस्त रहते हैं, पहचान वाले रहते हैं और बहुत ज़्यादा हमारा ख्याल करते हैं, हमारे साथ हमदर्दी रखते हैं, हम उनको वली बना करके निकाह कर लेंगे, ये बिल्कुल भी जायज़ नहीं। ऐसा बहुत होता है, मामला होते हैं और औरतें जो है वो किसी पड़ोसी के साथ आती हैं और कहती हैं कि ऐसा ऐसा मसला है, हम निकाह करना चाहते हैं और वली जो है वो हमारा ये रहेगा। वली नहीं बन सकता है वो, वली के लिए जरूरी है कि कोई वली नहीं है तो सुल्तान हो। इस्लामी हुकूमत नहीं है, निजाम नहीं है, हम जैसे मुल्क में रहते ऐसी हालत है तो कोई सोसाइटी, कोई ट्रस्ट, कोई जमीयत, कोई जमात या मिसाल के तौर पर कोई फाउंडेशन, कोई मस्जिद का पूरा इदारा है, कोई मदरसा है जो पूरा निजाम रखता है, तो वो पूरा जो ट्रस्ट और पूरी जो सोसाइटी होगी जिसमें 10 लोग, 5 लोग, 8 लोग जिम्मेदार हैं, वो लोग अपनी वलायत में, अपनी सरपरस्ती में निकाह करवा सकते हैं, इस शर्त के साथ कि वो वलायत समझें। और वलायत सिर्फ 5 मिनट के निकाह के लिए नहीं होती है कि निकाह हो गया और पेपर बन गया और काम खत्म हो गया, नहीं। कल अगर उस औरत को तलाक होगी तो उसकी जिम्मेदारी किसी ट्रस्ट की होगी, यही वलायत करेगा, फिर उस औरत की देख रेख करेगा कि तलाक हो चुकी है, उसमें इन्वॉल्वमेंट होगा, उसमें बैठेगा, बातचीत करेगा, फरीक सानी के साथ उसको शुरू सुनीद करेगा। ऐसे ही अगर उसके शौहर की वफात हो जाए तो फिर उसकी देख रेख की जिम्मेदारी उस ट्रस्ट की होगी। ऐसी अगर खुला की नौबत आ जाए तो भी उसकी जिम्मेदारी होगी। तो वलायत ये लाइफ टाइम होती है, हमेशा हमेश के लिए होती है, चाहे बाप की वलायत हो या भाई की वलायत हो या शौहर, या शौहर के मरने के बाद बेटे की वलायत हो, दोनों सूरत में, हर सूरत में मेरे भाइयों, तो वलायत कोई चंद मिनटों की चीज नहीं है, एक सरपरस्ती है। उसकी इज्जत का क्या होगा, उसकी आबरू का क्या होगा, अब वो बेवा हो चुकी है कहाँ जाएगी, अब वो खुला ले चुकी है कहाँ जाएगी, मुतल्लका हो चुकी है कहाँ जाएगी। जो वली होगा उसकी जिम्मेदारी होगी कि उसकी पूरी वलायत और सरपरस्ती का जिम्मा अपने सर पे ले। तो ऐसा नहीं है कि इसको खिलवाड़ बना लिया जाए जैसा कि लोग मुआशरे के अंदर करते हैं और उसको आसानी के साथ इसको मतलब रिलीज करते हैं, कोई बात नहीं है निकाह कर दो, और कल उसके बाद तलाक हो जाती, बेवा हो जाती है, तो फिर कोई सहारा नहीं होता है। और जब कोई सहारा नहीं होता है तो फिर वो शैतानी इंसानी भेड़ियों का शिकार हो जाती है, फिर जिस्म फरोशी की तरफ जा सकती है या कोई और रास्ता अख्तियार कर सकती है, कोई और उसे जिनसी फायदा उठाने के लिए ताक झांक में लग सकता है, और ऐसे वाकयात पेश आते हैं। तो ला तनकिहु और ला तुनकिहु ये बहुत खुली ताबीर है, मर्द को बराह रास्त कहा गया तुम निकाह मत करो, क्योंकि वो खुद जिम्मेदार है, उसके ऊपर कोई नहीं हो, उसको किसी वलायत की जरूरत नहीं कि वो निकाह करवाएगा तो उसका निकाह होगा। लेकिन औरत खुद से निकाह नहीं कर सकती, उसका कोई वली होगा जो निकाह करेगा, जो ब्याहेगा, जो सरपरस्ती करेगा। इसलिए वहां तन के हो कहा और यहां तुम के हो कहा। इसी बात को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अय्युम इम्रातिन नकहत नफ्सहा बिगैर इज्नि वलीहा फनिकाहुहा बातिलुन सलातन। आपने फरमाया था कोई भी औरत जो अपना निकाह खुद कर ले, कोई भी औरत जो अपना निकाह खुद कर ले उसका निकाह बातिल है, बगैर वली के निकाह नहीं हो सकता। और साफ लफ्जों में अल्लाह के नबी इस बात को 3 मरतबा फरमाया, फ निकाह हुआ बातिल, उसका निकाह बेकार है, उसका निकाह जाय है, उसका निकाह नाकाबिल एतबार है, वो निकाह हुआ ही नहीं। इसलिए आज कोर्ट मैरिज होता है, वहां जाते हैं, वहां फर्जी 2-3 लोग खड़े रहते हैं, उनको गवाह नाम डाल दिया जाता है, ये गवाह है, वो गवाह नहीं बन सकते, वो जानते ही नहीं है सारे मामले को, मामला क्या, तो गवाही कैसे साइन करने का नाम है, गवाही भी वैसे ही है। आज अगर निकाह हुआ, कोई मामला हुआ, कल कोई नौबत आगे खुला की, तलाक की या कोई इख्तलाफ और झगड़े की, तो ऐसी सूरत में अगर पंचायत बैठे कि उन गवाहों को हाजिर किया जाएगा, उनको गवाही देनी होगी कि हाँ मौजूद थे, ऐसा हुआ था, और हमने साइन जो किया है, हमने सारे मामले को जान करके साइन किया, दस्तखत किया है। तो ये पूरी शरीयत के उसूल है, जिम्मेदारी है। किताब कुरान अल्लाह के नबी की हदीसों के अंदर, कुरान की आयतों के अलावा अल्लाह के नबी की किताब शहादा, गवाहियों का बयान, गवाहों की शर्तें, वो आदिल होंगे, वो सच्चे होंगे, पूरी शर्तें मौजूद। ये कोई तलाउ नहीं है, खिलवाड़ और लघु रेप का नाम नहीं है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम चीजों के बारे में बड़ी कड़ी शर्तें लगाई हैं किताब के अंदर, सुन्नत के अंदर। तो बहरहाल वहां पर जो है वो इस तरह से निकाह कर दिया जाता है। एक कोई काजी है, पैसे लेकर के निकाह पढ़ा देता है, कोई वली नहीं है, गवाह फर्जी नाम डाल दिया गया, कोई है और कभी कभी सामने कोई होता भी, कभी कोई सामने नहीं होता, नाम डाल दिया जाता है। मेरे भाइयों, इस तरह से निकाह नहीं होता, वलायत जरूरी, तो बगैर वली के निकाह नहीं होगा।
ये मसला बड़ा खतरनाक है, संगीन है। अगर बगैर विलायत के निकाह का सिलसिला जारी रखा जाएगा तो न जाने कितनी मुस्लिम लड़कियां औरतें न जाने किस किस की हत्या चल जाएंगी और न जाने कौन कौन उनके उनके जिस्मों से खेलेगा और अपनी जिंसी और शहवानी जरूरत पूरी करेगा। सरपरस्ती के बगैर एक औरत जिंदगी में कभी भी नहीं होती, कभी भी बगैर विलायत की जिंदगी औरत की लड़की की है ही नहीं। अल्लाह ताला का निजाम ऐसा है ताकि उसकी इज्जत महफूज रहे, उसकी आबरू महफूज रहे, कोई उसके साथ तलाक ना करे, खिलवाड़ ना करे। तो बहरहाल ये अल्लाह तबारक व तआला का कलाम है। और ला निकाह इल्ला बि वली, बगैर वली के निकाह नहीं है, बगैर वली के निकाह नहीं है। सरी आए हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सारी चीजें हैं मेरे भाइयों। तो अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको ये दोनों पैगाम समझने की तौफीक अता फरमाए। एक तो निकाह का जो उसूल है कि ईमान उसके अंदर बुनियादी शर्त है, दूसरी चीज यह है कि वलायत के बगैर निकाह नहीं हो सकता, तीसरी चीज यह है कि अगर इस तरफ ये काम लोग करेंगे, अगर गैर मुस्लिमों के साथ लड़कियां जाएंगी, काफिरों के साथ, यहूदी ईसाइयों के साथ जाएंगी, तो ये इर्तिदाद का रास्ता है, कुफार काफिरों के की काफिरों और ऐसे ही बुत परस्तों के दीन जो शिर्क और कुफर का अकीदा है उसको तस्लीम करने का, मानने का, मुर्तद होने का रास्ता है और फिर उसके नतीजे में जहन्नम का रास्ता है। अल्लाह तबारक व तआला ईमान के जरिए से हमें और आपको जन्नत की तरफ बुला रहा है और ये मुशरिक मर्द औरत, ये काफिर मर्द औरत और खवातीन जो भी हैं, ये सब के सब जहन्नम की दावत दे रही हैं। हमें इसे समझने की जरूरत है। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें और आपको इसे समझने की तौफीक अता फरमाए और इसकी रोशनी में अल्लाह ताला हमें मुस्लिम खवातीन समाज की, मुस्लिम बच्चियों की सरपरस्ती और उनकी खबरगिरी की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारक अला नबी मोहम्मद व अला आलिही व सहाबी अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।